एक नए व्लॉग के साथ आप सबको वेलकम करते हैं। सारी चीज़ें ऑलरेडी हमारी कोशिश थी कि सारी चीज़ें आपको बताएं, इलेक्ट्रॉनिक्स के जितने अप्लायंसेज है और रिकंसिडर भी हम कर रहे हैं। कुछ चीज़ों को दो दो मरतबा भी डाल चुके हैं। कोशिश है कि हर सीजन में नए रेट्स के साथ क्योंकि चेंजेस आ जाती है। लेकिन ये जो एक चीज़ है रेफ्रिजरेटर का जो बेस है बहुत ज़रूरी आइटम होता है और हर बंदा जब फ्रिज लेता है तो साथ में वो चीज़ लेता है। ये जो रिफ्ट का बेस है ये लाजमी एक आइटम है, ये लेना होता है। लेकिन इसके रिव्यूज बड़े कम है, बहुत कम जो है लोगों ने इसको एक्सप्लेन किया है कि इसकी क्वालिटी क्या है और कहाँ से आपको मिल सकता है। तो आज हमारी एक कोशिश है कि आपको जो हमारे पास रेफ्रिजरेटर का जो सबसे बेहतरीन स्टैंड है, इस वक्त का जो सबसे बेहतरीन स्टैंड है, उसका हम आपको रिव्यू कराएंगे। इसके प्लास्टिक के बारे में आपको बताएंगे, पाइप के बारे में बताएंगे, इज इट एडजस्टेबल और नॉट, एडजस्टेबल है कि नहीं है ये भी आपको बताएंगे। सारी चीजें एक का हम रिव्यू करेंगे। कलर इसके अंदर हमारे पास जनाब तकरीबन इसमें हमारे पास 5 कलर इस वक्त अवेलेबल है। ये बिल्कुल रेड में हमारे पास 2 है, ऐसे ये मैरून शेड भी मार रहा है। ये इसमें पर्पल कलर भी है, रेड भी है, ग्रे भी है और ब्लैक भी है। तो आज हम आपको जो रिव्यू कराएंगे, ठीक है जी। ब्लैक कलर का तो क्वालिटी का इतना अंदाजा नहीं होता बंदे को, लेकिन इसका आपको जो है हो जाएगा। तो यहाँ से आप इसको एक साइड से इसका प्लास्टिक भी आपको खोल के दिखाते हैं कि उन्होंने प्लास्टिक किस क्वालिटी का यूज किया है, पाइप की क्वालिटी कौन सी। इधर से आप इनको दिखा दें, प्लास्टिक इन्होंने 100% पेवर प्लास्टिक यूज किया है, री यूज वाला प्लास्टिक नहीं है। ये प्लास्टिक नहीं है कि जो रिसाइकल होके आ जाता है। पाइप की क्वालिटी इन्होंने बड़ी जबरदस्त रखी है। स्टील का पाइप इन्होंने अच्छा खासा मोटा पाइप इन्होंने इसके अंदर रखा है। पहले इससे पहले आते थे प्लास्टिक के होते थे, उसके अंदर खदशा ये होता था कि जहां पे आप फ्रिज रखते थे तो वो अंदर इसके अंदर चला जाता था। एक वो मसला आ रहा था। दूसरा ये था कि पाइप उन्होंने बड़ा कमजोर लगाया होता था। तो ये जो चीज है, एक तो प्लास्टिक इन्होंने बड़ी आउट क्लास लगाई है और सेकंड जो है इसके अंदर जो पाइप है, ठीक है जी, ये मोटा पाइप है। वजन इसके ऊपर आप जो है आराम से आप डाल सकते हैं। रेफ्रिजरेटर जो सबसे बड़ा साइज आता है, जो 18 क्यूबिक का डॉलन्स का आता है, या पैल का जम्बू फ्रीजर वाला आता है, या जो हायर का 15 क्यूबिक वाला 438 है, ये सारे साइजेस 216 से लेके 438 तक और 9106 से लेके 91996 डॉलन्स तक और 2200 से लेके अपना मतलब जितनी भी कंपनियों के छोटे से बड़े साइज के आपके मॉडल है सारे इसके अंदर आ सकते हैं। ये एडजस्टेबल है, यहां से आप इसको देख सकते हैं। इधर से थोड़ा सा दिखा दे दो, यहां से ये जो नट इसके है ये आप खोल के इसको छोटा बड़ा आप कर सकते हैं इजीली। आप अपने फ्रिज के हिसाब से इस वक्त जो इसका स्टैंडर्ड साइज है वो है 24 बाई 24, 24 इंच बाई 24 इंच, 2 फुट बाई 2 फुट आप इसको कह सकते हैं। तो इसके वक्त इस वक्त हमने इसके ऊपर रखा हुआ है। 5 इसके कलर है, ठीक है जी। आपको जो भी कलर है, आपके रेफ्रिजरेटर का जो भी कलर है, आपके किचन के अंदर आपने जो भी कलर रखवाना है तो ये आपको यहाँ पे अवेलेबल है। बहुत जबरदस्त क्वालिटी का है, आपको आपके फ्रिज को नुकसान से बचाएगा। आप 500 रुपए की चौकी भी आपको मिल जाती है लकड़ी की या प्लास्टिक की, लेकिन वो होता ये है कि 65,000 का फ्रिज जब आप इसके ऊपर रखते हैं तो एक तो इसकी वर्सटैलिटी नहीं होती, खूबसूरती नहीं होती, एंड सेकंड इसके अंदर बात ये होती है कि अल्लाह ना करे अगर वो गिर जाता है, टूट जाता है तो आपका 65,000 का नुकसान हो जाता है। तो थोड़ा सा आपको जो है ये इसकी क्वालिटी के बारे में हम आपको बता चुके। प्राइस की बात कर लेते, 1800 रुपए में सेल प्राइस, 2000 रुपए हम यहाँ पे मार्केट में ना इसकी एमआरपी हमने लगाई थी, लेकिन यूट्यूब के ऊपर हम 1800 रुपए की सेल ऑफर आपको दे रहे हैं। फ्रिज के साथ 1800 रुपए का ये हम आपको देंगे। अगर किसी ने फ्रिज किसी और जगह से भी ली है, चौकी मुझसे लेना चाहता है तो हमारे नंबर आपके स्क्रीन पे चल रहा है, तो आप फौरन हमें जो है ऑर्डर कर सकते हैं और ये आप अपने घर इस्लामाबाद में, पिंडी में आप घर मंगवा सकते हैं। बाकी शहरों में होलसेलर भी अगर कोई है तो वो हमसे रब्ता कर सकते हैं। होलसेल में भी हमारी कोशिश होगी कि आपको जितने दुकानदार हैं उनको हम सप्लाई करके दे सके। थैंक यू सो मच।